मैम मेरा पेट दुख रहा है। कुछ लड़कियों को बहाने मरने की बहुत आदत है। ये क्लास को डिस्टर्ब कर देती है, मूड खराब कर दिया। मैम ये बेहोश हो गई, ये कोई नाटक नहीं चल रहा है। तुम मुझे बोल कैसे रही हो, सीट पर बैठो। मयूर बेटा क्या हुआ? मैम मेरे हाथ में चोट लग गई। अपने बेटे को चोट लगी कैसे कर रही है? चलो बेटा हम स्टाफ रूम में चलते हैं तुम्हारी दवाई लगाने। मैंने तुम्हारी पट्टी कर दी है, तुम आराम से पढ़ाई करो। मैम क्या आप मुझे पढ़ा सकती हैं? नहीं, मेरा बेटा सोते हुआ कितना क्यूट लगता है। क्या अभी सोने का टाइम है? वो तुम्हारा बेटा भी सो रहा है, उसे कुछ बोल क्यों नहीं रहे? मैं तुम्हें फेल कह दूंगी। मैं प्रिंसिपल की बेटी हूँ।